بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بلند آواز میں سب پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلی آلک و اصحابک یا محبوب کبریا شافعی روزی جزا نبی کرم شفیع معظم تاجدار بطحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم ادباد صدر محفل جان محفل پیر طریقت رہبر شریعت آل رسول نسل رسول خون بطول پروردہ آغوش ولایت حضرت صاحبزادہ پیر سید دامت برکات رسول خون بطول حضرت صاحبزادہ پیر سید چاند شاہ صاحب دامت برکات ملک قدسیہ مہمان خصوصی و صدر محفل پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر محمد اعجاز احمد خان صاحب نظامی مجددی دامت برکاتہم القدسیہ عزیز القدر دیگر علماء کرام نعت خوانان شیر الاسلام بانیان محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی ضیعت شام حاضرین و سامعین کرام اجدا پاکیزہ اجتماع چھویں سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ دس علاقہ ٹبا کلا خزانہ شالیمار ٹاؤن لاہور دے اندر انعقاد پذیر ہے. میں شکر گزار ہاں اج دی اس محفل مبارکہ دے بانی جناب حافظ محمد کبیر حسین جماعتی صاحب اور انہاں دے صاحبزادہ جناب میاں عبداللہ عثمان اور دیگر تمام بانیاں نے محفل جنہوں نے اس محفل مبارکہ دے اہتمام فرمایا میاں مقصود احمد صاحب جنہاں دی رہائش گاہ دے ملا شریف دا انعقاد دے اور دیگر تمام مہمان نے گرامی میاں عثمان عبداللہ عثمان صاحب ماشاءاللہ اللہ سارے دی حاضری قبول فرمائے. وہ راتاں جڑیاں کربلا والے نے کربلا چ گزاریاں اور وہ راتاں جڑیاں نبی پاک نے غارِ ثور تے غارِ حرا چ گزاریاں اللہ انہاں دا صدقہ ساڈی اج دی رات قبول فرمائے. بھائی گزارش ہے اگر تسی شور کرو گے تو ایک مرتبہ بس یہ سوچ لو کہ تسی حضور دے ملا شریف چاہے ہو. مینوں پتہ ہے جڑی ڈسٹربنس میں ٹھیک کر لینا. کیمرے والے بیٹھ جاؤ بھائی سارے سیٹ کرو اور بیٹھ جاؤ. اب عمیر بیٹھتے ہو بیٹھا عدنان بیٹھتے ہو بھائی خاموش ہو جو خاموش بیٹا خاموش ہو جو میں بٹھا رہے ہیں نا بٹھا رہے ہیں. تماشے کھلو کے ویکھی دینے تو میلاد بیٹھ کے سنی دینے. جڑا تماشا ویکھن آیا کھڑا رہے جڑا میلاد سننا ہے وہ بیٹھ جائے. ہوں
ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਕੌਣ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਜੀ। ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਨਾ ਸੈੱਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰੇ ਤੋਂ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਬੈਠ ਜਾਓ ਬੇਟਾ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਉਮਰ ਬੈਠ ਜਾਓ ਬੇਟਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਤਕਰੀਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਬੈਠ ਜਾਓਗੇ ਤਕਰੀਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਬੇਟਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰੀਏ, ਦਾਤਾ ਦੀ ਨਗਰੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਅਤੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਹੌਰੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ। ਮੇਰੇ ਮੁਜੱਦਿਦ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਕੁਤਬੁਲ ਅਖਤਾਬ ਨੇ ਔਰ ਆਪ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਲਾਹੌਰ ਕੁਤਬੁਲ ਬਿਲਾਦ ਏ, ਇਹ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦਾ ਕੁਤਬ ਏ। ਤੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਲਾਹੌਰੀਆ ਅਤੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦੋਨੋਂ ਫੈਜ਼ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਇਹ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੈਜ਼ ਏ ਉਹ ਅਦਬ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਦਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਫੈਜ਼ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰੀ ਅਦਬ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਤੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੈਸੇ ਵੀ ਬੜੇ ਨਰਮ ਦਿਲ ਲੋਕ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਿਲਾਂ ਨੇ ਲਾਹੌਰ ਹੋ, ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਮੰਨ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹੋ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖੇ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਮੇਰੇ ਦਾਇਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਬਾਈਂ ਵੀ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਬਖਤ ਹਾਂ ਕਿ ਦੋ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਬੈਠਾ। ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਮੈਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਆਲੇ ਇਤਿਹਾਰ ਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੀਆਂ ਬਾਬਰ ਹਰੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਨਕਾਬਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਔਰ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲਾਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁਸਨੇ ਜ਼ਨ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜਰੇ ਕਸੀਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਮੇਰੀ ਔਕਾਤ ਬਸ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ, ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ, ਕਾਲੇ ਮੈਂਡੇ ਕੱਪੜੇ ਅਤੇ ਕਾਲਾ ਮੈਂਡਾ ਭੇਸ, ਮਨ ਭਰਿਆ ਨਾਲ ਪਾਪਾਂ ਅਤੇ ਲੋਕ ਆਖਣ ਦਰਵੇਸ਼। ਔਕਾਤ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਖਸ ਖਸ ਜਿੰਨਾ ਕਦਰ ਨਾ ਮੇਰਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਰੂੜਾ ਕੂੜਾ ਅਤੇ ਮਹਿਲ ਚੜਾਇਆ ਸਾਈਆਂ। ਤੋ ਬਸ ਇਤਨਾ ਹੀ ਕਰਮ ਕਰੀਮਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਦੀਦਾਰ ਕੇ ਕਾਬਲੀਏ ਕਹਾ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਕੀ ਇਨਾਇਤ ਹੈ ਕਿ ਰੁਖ ਉਨ ਕਾ ਇਧਰ ਹੈ। ਬਸ ਕਰੀਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਮਾਫਤ ਦੇ ਬਾਨੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਉਲਮਾ ਔਰ ਦੀਗਰ ਤਮਾਮ ਮਸ਼ਾਇਖ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਰਾਤ ਮੈਂ ਉਕਾੜੇ ਤਕਰੀਰਾਂ ਦੋ ਕੀਤੀਆਂ, ਸੁਬਹ ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬੂਰੇ ਵਾਲਾ ਵਿਹਾੜੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ ਔਰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸਫ਼ਰ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਥਕਾਵਟ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਆਪ ਅਹਬਾਬ ਦੇ ਜ਼ੌਕ ਦੀ ਹੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਜਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਰੀ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਹਾਮਿਦੀ ਜਲਾਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਆਪ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਲਾਮਾ ਕਾਰੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ ਜਮਾਤੀ ਸਾਹਿਬੀ, ਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਉਹਨਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਚਾਂਦਲ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੀ ਆਇਤ ਮੁਬਾਰਕ ਪੜ੍ਹੀ, ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਲਾਹੁ ਲਿਯੁਦਹਿਬਾਨਕੁਮ ਅਰ-ਰਿਜਸਾ ਅਹਲਲ ਬੈਤ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਲੀਦੀਆਂ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਵਾਯੂ ਤਹਿਰਾ ਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ, ਔਰ ਤੁਸਾਨੂੰ ਖੂਬ ਪਾਕ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਰਸੂਲ ਅਰਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਚੱਲਣ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਨਮਾ ਅਮਰੁਹੂ ਇਦਾ ਅਰਾਦਾ ਸ਼ਈਅਨ ਅਨ ਯਕੂਲ ਲਹੂ ਕੁਨ ਫਯਕੂਨ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਜਿਸ ਕੰਮ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕਰ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾ, ਉਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੁਦਰਤ ਇਰਾਦੇ ਵੀ ਪੂਰੇ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਰਾਦੇ ਨੂੰ ਅਲੀਮ ਵੀ ਜ਼ਾਤ ਸਦੂਰੇ ਇਰਾਦੇ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਰਾਦਾ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਲਾਹ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਨਹੀਂ, ਐ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤੂੰ ਪਲੀਦੀਆਂ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਖੂਬ ਪਾਕ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਤੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹਦਾ ਉਹ ਇਰਾਦਾ ਕਰ ਲਵੇ ਉਹ ਕੰਮ ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਰ ਲਿਆ, ਤੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਪਲੀਦ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਹਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਖਬਰਦਾਰ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਹਾਜੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਹਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਸਖੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਹਰ ਵਲੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਅਲਗਰਜ਼ ਹਰ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਖਬਰਦਾਰ ਪਲੀਦੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਵੀਂ। ਕਿਉਂ? ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਯੁਹਿੱਬੁ ਤਵਾਬੀਨ ਵਯੁਹਿੱਬੁ ਅਲ-ਮੁਤਤਹਿਰੀਨ, ਅੱਲਾ ਆਪ ਹੀ ਪਾਕ ਹੈ, ਪਾਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਪਾਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਮਾਲ ਪਾਕ ਰੱਖ, ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਪਾਕ ਰੱਖ, ਆਪਣਾ ਅਮਲ ਪਾਕ ਰੱਖ,
अपनी हर चीज पाक रख, क्यों उदी बारगाह च पाक चीजों कबूल कीतियां जांदियां ने। ईमान वाला पाक रवे, उदा माल पाक रवे, उदी हर चीज पाक रवे, ताकि मालिक दी बारगाह च कबूल हो जाए। सानू सारे नूं हुक्म है कि खबरदार पलीती दे करीब ना जाया जे, पर पलीती नूं हुक्म है खबरदार मुहम्मद दी आल दे करीब ना जाओ। सानू हुक्म है पलीती वाल ना जाओ, पलीती नूं हुक्म है मुहम्मद दी आल दे नेड़े नहीं जाना। इतने पाक ने नबी दे घर वाले कौन है? वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों ऐलान नबूवत फरमाया, इरशाद फरमाया, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, मैं तुहाडे सारे वल अल्लाह दा रसूल बन के आया। तो कुफारे मक्का ने सवाल किया कि ऐ मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंबिया दे रसूल ते तुहाडे तो पहले भी आए ने, अल्लाह ने नबिया नु मौजजात अता कीते, कमालात अता कीते, शाना अता कीतियां, ते नबिया ने कोई ना कोई ड्यूटी निभाई, तुसी शाना केड़ियां लैके आए हो ते ड्यूटी केड़ी लैके आए हो? अल्लाह फरमा सोने, जो शाना मेरिया पुछदे सन दस दा तू दे आए, हुण शाना पे तेरिया पुछदे ने ते दस मैं ना लवां। अल्लाह ने फिर यार दी शाना भी दसियां ते ड्यूटियां भी दसियां। पढ़ियो कुरान भाई लाहौरियो, होर उचा बोलो। ये हसन बेटा सियालकोट दे तकरीबन मेरे नाल ही रहिंदे ने, मदीना शरीफ इस बारे मेरे नाल सन। डोगर साहब भी माशाल्लाह बिल्कुल मेरे हमसाए ने, मैं हैरान रह गया, कह लगे छे महीने हो गए मैं लाहौर आ गया। ये बच्चा कह रहा मैं फैसलाबाद सा, मैंने पता तुम लाहौर आए हो, तो मैं फैसलाबाद दूसरे दस सुनने वास्ते आ गया। तो इन्हें जाके सियालकोट दसना है कि आसी साहब को लाहौर वाले बोलते कोई नहीं, रोंद नाम आ रहा जी, थोड़ी इज्जत का मामला है। उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। जिहड़ा जिहड़ा हाथ नहीं चुकदा नाल दा बेली फड़ के चुके जगा के हिला के बोलो सुभान अल्लाह। ए जिहड़े स्टेज ते बैठे होना, तुहानूं स्टेज ते सिर्फ इस वास्ते उच्चा बिठाईदा कि तुसीं सारयां नूं उच्ची सुभान अल्लाह फरमाओ। उच्चा उच्चा सुभान अल्लाह सारे फरमाओ भाई, महबूब सारयां दा सांझा, सारे बोलो सुभान अल्लाह। ए जिहड़ी ठंडी ठंडी ते मठी मठी ते मिठी मिठी हवा पे चलदी है ना, ये मेरी तुहाडी आवाज़ मदीने लै जाए ते गुंबद खिदरा दा बोसा लैके आखे सोहणिया अखी वेख के आईआं, रातों रात ढल गई आ तेरे गुलाम, अजे भी तेरियां राहां पे उड़ीकदे। मदीने पैगाम पहुँचाओ तो उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। मैं दुआ करना शाहजी पीर साहब की बिला अमीन फरमान, मेरी दुआ कबूल हो जाए। हाजियां के काफिले मदीने जा रहे ने, या अल्लाह जेड़ा उच्चा जो सुभान अल्लाह बोले इसे साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे। हुण जेड़ा इस तो उच्चा बोले अगले रमजान शरीफ सारे रोजे मस्जिद नबी शरीफ च रख के आवे। हुण जेड़ा इस तो उच्चा बोले तो हाथ चुक के बोले अज रात सौवें तो खाब कमली वाला ही आ जाए। तेरा की जाता जेड़ा इस तो उच्चा बोले जागद महफल च सोने का दीदार करा दे। अल्लाह ने रिजा फरमाया, या नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व दाइयन इला अल्लाह बिइज़्निही व सिरा। अपने यार नबी भी बनाया, शहीद भी बनाया, अपने यार मुबशिर नदीर भी बनाया। अल्लाह ने यार दी शाना दसिया, यार दी ड्यूटियां आउंदी वारी आई, फरमाया वदाइयन इला अल्लाह। परवरदिगार ने फरमाया कमली वाले शैतान मेरे भजन अगवा करके लै गया, मेरे भजन मेरे वल दावत दई जा। शैतान की संगत ने भजन पलीद कर दिता है, भाई जकी शाना लग गया है, जरा मेरे बंद पाक करी जा। अर्ज की दिया नदी ने भी तेरे बंद पाक करांगा, मैं ते रात भी तेरे बंद पाक करांगा। अर्ज की दिया ना मेरे घर का ख्याल कौन रखेगा? पर मैं इल्ला मायूरी तुम लियुद ही मान तुम रुज सहल मायूरी अल्लाह भी हो जाता है।
अल्लाह उदा हो जांदा। अल्लाह परमा सोने तू कर मेरे बंदे पाक ते मैं करा तेरे घर वाले पाक। सच्ची दसो यार इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। ए आयत पढ़िए ते पता लगदा नबी दे घर वाले नु रब ने पाक कीता है। जो वायु जकी हेम की आयत पढ़ी तो पता ही नहीं लगता नबी दे सहाबा नु मुहम्मद ने रब ने पाक किया। पता लग गया जेड़ा भी मुहम्मद दे कुर्बे चा गया ओ ही पाक हो गया, ओ ही पाक हो गया, ओदा ही तज़किया हो गया। गिरामी कदर हज़रात एक कुरान दी होर आयत ना पढ़ा मैं किन्ने पाक ने सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह। चूंकि मौजू है शान अहले बैत रसूल तो मैं नौकरा अहले बैत रसूल दासी सारे नौकरी बैठे आ उन्हां दे सदके मंग खान वाले। गिरामी कदर हजरात इत्थे ते वड्डे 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 कहंदे इलाही बहके बनी फातिमा। इत्थे ते बड़े बड़े वड्डे कहंगे इलाही बहके बनी फातिमा के बरकौल ईमा कुनम खातमा। अगर दावत अमरत कुनी वर कबूल बनो दस्तो दामा ने आले रसूल। इत्थे बड़े बड़े वड्डे कहंगे आल औलाद तेरी दा मंगता, मैं आल औलाद तेरी दा मंगता। इधर ते जाके मैं इंशाल्लाह अगे गुफ्तगु करना। सुनिए कुरान अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम ते इस्माइल ने जदों काबा बनाया ना जे हाजी जा रहे उन्होंने पूछ लिया जे काबा वेखणगे ना जदों जियारत करेंगे। हाजियां दे काफिले अजकल जा रहे अगला महीना हज दा आ रहा अल्लाह सारे दे साडे नसीबां च करे ते बार बार करे। अल्लाह दे नबी जदों काबा बनाया ते अर्ज कीती या अल्लाह तेरा घर बन गया इजाजत देवे ते असी अपने घर जाइए। अल्लाह फरमाया मेरा घर बनाया एक कम मेरा होर नहीं कर जांदे। या अल्लाह हुक्म होवे फरमा दो मैं बाप ते पुत्र नबी हो हुन मेरे घर वास्ते लोगों नूं आवाज दियो अदिन फिन नास बिल हज। हुन लोगों नूं आवाज दियो कि आओ अल्लाह दा घर बन गया आके हज करो तवाफ करो ते तवाफ करो ते इहदा आके हज करो ते इत्थे आके इतकाफ भी करो। नबी ने इंज करके अर्ज की थी आवाज ते देवां ते इत्थे ते बंदा कोई नहीं परिंदा कोई नहीं शहर कोई नहीं आबादी कोई नहीं बस्ती कोई नहीं ते आवाज किन्नू जावेगी। आपने फरमाया अल्लाह ने फरमाया एक बार आवाज दे वलिल्लाहि अलन नास हिज्जुल बैत मन इस्तताअ इलैहि सबीला। अल्लाह के नबी इब्राहिम ने आज तो 4000 साल पहले एक पत्थर ते खलो के आवाज दी फरमाया हजरात एक जरूरी ऐलान सुनिए अल्लाह का घर बन गया है आइए इस घर का आके हज और तवाफ करें। पूरी रूए जमीन उत्ते जितने इंसान सर सारे ने इब्राहिम दी आवाज सुन ली जेडे मामा दे शिकमा विच सन उन्हें भी इब्राहिम दी आवाज सुनी जेडियां रूहां आलमे अरवाज सन उन्हें भी इब्राहिम दी आवाज सुन ली। जेडी रूह ने एक बारी लबैक आखिया वह एक हज करेगा जिन्हें दो बारी लबैक आखिया वह दो हज करेगा जिन्हें तीन बारी लबैक आखिया वह तीन हज करेगा। अल गर्ज जिन्हें इब्राहिम दी आवाज से जितनी बारी लबैक आखिया जिंदगी च उतने हज करेगा। और यार मैनू सची दस्या जे 4000 साल पहले रब दा नबी आवाज मारे ते आलमे अरवाज भी उमती सुन लैंदा है ते नबी बुलावे ते उमती सुन लैंदा है उमती बुलावे ते नबी नहीं सुन सकदा। नबी बुलावे ते उमती सुन सकदा है ते फिर उमती बुलावे ते नबी भी सुन सकदा है। हुन अल्लाह दे नबी ने अर्ज कीती या अल्लाह हुक्म की है पढ़िए कुरान। चलो नहीं बोले फिर कदे पढ़ लूंगा आगे बोलो बार आवाज नहीं जानी चाहिए ते हाथ ना चुके मत के दरे को शहीद ही ना हो जाए। थोड़ा लंगर करूं खा के आए कुछ बना सुबान अल्लाह कहें कई बेली लंगर दे आसरे अंदर थोड़ा आसरा करू भी है जड़ा पलदा ही हजूर दे लंगर ते ओ ते बोले सुबहान अल्लाह। अल्लाह ने रिशा फरमा वाहिदना इला इब्राहिम وإسماعيل طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. اللہ نے رضا فرمایا قیامت تک ایتھے لوگ رکوع کرنے آنا ہے ایتھے لوگ سجدے کرنے آنا ہے ایتھے لوگ طواف تے اعتکاف کرنے آنا ہے. اللہ نے رضا فرمایا الطہرا بیتی فرمایا دوویں باپ تے پتر نبی مل گئے सफाई करी जाओ दादा दी नगरी लाहौर दे रहन वाले अल्लाह दे अपने घर दी बारी आई अपना घर नबियां कुल साफ करांदा रिया जदों मुहम्मद दे घर दी बारी आई फरमाया तेरा घर मैं
बैतिया दो नबियों ने फरमाया तस्निया दा सीगा फरमाया अंतहिरा बैतिया दो नबी रल के मेरे परौने वाले मेरे घर की सफाई करो इन तहारत दो इन पाक करो अपना घर नबियों को पाक करा रहा तो मुहम्मद के घर आप पाक कर रहा है फरमाया भाई तहिरा कुम तहिरा तेरे घर मैं आप पाक करा मेरा दिल करदा तर्जमा हजरत मियां मुहम्मद बख्श को करवा के देवा होर उचा बोलो सुभान अल्लाह हाथ चुकने से गल की निशानी होंगी कि ऐसी साहब मैं देंदा भी हाँ जागदा भी हाँ लाहौर मैं जदों भी आवा कदे मायूस नहीं गया अल्हम्दुलिल्लाह हाँ सुभान अल्लाह वालों तुसी बिल्कुल कदे मायूस नहीं मैनू भेजिया मैं लाहौर जदों आवा मेरा दो चार दिन गुजारा सौखा हो जाता है मियां मुहम्मद बख्श ने तर्जमा किवें फरमाया आरफे कड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा देना है आल नबी आल नबी औलाद अली दी सूरत शकल उना दी नाम लिया लख पाप नहीं रह रात मुसलियां ते गुजारे बंदा वली नहीं बनता अली अली जी ते बंदा वली बन जाता और मैं ते मुजद्दी हां ना अल्हम्दुलिल्लाह नक्शबंदी हां मुजद्दी हां चौराही हां अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो ईमान ही है जिहड़ा मुजद्दद पाक दा ईमान है मेरे साईं लजपाल मुजद्दद पाक हजरत इमाम रब्बानी कंदीले नूरानी हजरत सैयदना शेख अहमद सरहंदी हजरत सैयदना मुजद्दद लखसानी रज़ी अल्लाह तआला ने फरमांदे ने कि इस उम्मत ही नहीं फरमांदे ने पिछली उम्मतां च भी जितने वली बने सन सारे अली दे सदके ही बने नाम लिया लख पाप नहीं रहंदे मैल अंदर दी जांदी ग्रामी है कादर असी उस आले रसूल का जिक्र करन लगे हां फरमाइशा ते बड़िया दोस्तां कीतियां आ भी सुना दिओ वह भी सुनाया जे अभी करिया जे पर कदे कदे मेरा दिल करदा तकरीर मैं अपनी मर्जी दी भी कर लवां अज मेरा दिल करदा मैं तुहानू आले रसूल दी अजमत दा एक पहलू सिर्फ एक पहलू इन्हां दी सखावत सुनावां कि जिहड़े नबी दे घर वसदे नूं सखी कितने सुनावां भाई तहारत दी शाजी पकीज़गी दी गल करिए तुसीं वड्डे बाबयां दी वड्डी औलाद हो अल्लाह ताला तुहाडे साए साडे सरां ते सलामत रखे बाबा जी वड्डियां दा भी अल्लाह साए साडे सर ते सलामत रखे बाबा जी फिर सैयद मिसकीन अक्षा साहिब क्या बात है तो गिरामी कदर हजरात अज एक पहलू के अल्लाह वाले ते नबी दे घर वाले ते आले रसूल कितने सखी ने पांच जातां ने ते पांचां दा मैं एक एक गल सुनानी है ते तकरीर मुकम्मल हो जानी सब तो पहले सुनो सखी कहंदे किनूं ने अपने तन उत्ते कीमती पोशाक पहन लवे कीमती कपड़े पहन लवे उस सखी नहीं होंदा पेट च लजीज खाने डाल लवे ते उन्हों भी सखी नहीं कहंदे फिर सखी किनू कहंदे ने सखी वो होंदा कि जिहदे घर तीन दिन होए चुल्हा भी ना जलिया होवे पर बूहे तो मंगता भी खाली ना जावे भाई बूहे तो मंगता भी खाली ना जावे ते अपने घर तीन दिन दा फाका होवे सखी आख देने बड़ा बड़ा सखी सी हातम ताई तुसी करे बखीली करे ते लोग कहंदे ने ते हातम ताई दी कब्र ते लत मारी है यानी अमूमी तौर ते जुमले बोले जांदे ने हातम ताई दा नाम अज भी जुमले च इस्तेमाल कीता जांदा है हातम ताई बड़ा बड़ा सखी नबी करीम अलैहि सलातो सलाम दी बारगाह च उहदा बेटा आया ना जदों हजूर अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया ए सखी बाप दा पुत्र है सखी बाप दा पुत्र है ओदी बेटी जदों कैदन बन के आई तो ओदे सिर ते दुपट्टा नहीं तो मेरे नबी ने अपनी कमली मुबारक ओदी बेटी दे सिर ते रखी किसे आख्या कि या रसूल अल्लाह ए तां काफिर दी धी है
मेरे नबी ने फरमाया भावे काफिर दी है ते दीना इदे सिर ते चादर दे के आने वाली उम्मत दियां धीआं नूं दसना चाहना कि मैं मुहम्मद जी अपनी धी का सिर नंगा नहीं वेख सकता ते सिर नंगे मैं गैरां दियां धीआं दे भी नहीं वेख सकता। हातम ताई बड़ा वड्डा सखी सी, कूफे दे अंदर उहदे नाम दियां गूंजां सन, जमाने च उहदा नाम है। किसे पुछा यार रसूल अल्लाह कि हातम ताई दा आखरत च भी कोई हिस्सा है? फरमाया नहीं, क्योंकि ईमान नहीं ना लेके आया। ते फरमाया उंज उहदी सखावत ही रब ने उहनूं ए अजर दिता है कि रहिंदी दुनिया तक उहदी सखावत दे चर्चे रहणगे। उहदी सखावत अल्लाह ने चर्चे कर दित्ते, ए उहदी सखावत अल्लाह ने उहनूं बदला दुनिया ते अता कर दिता। बड़ा वड्डा सखी हातम ताई, अज भी उहदा नाम सदियां दे बाद जिंदा है। हातम ताई नूं किसे पुछिआ कि क्या तू अपने नालों वड्डा भी सखी कदे वेख्या है? पहले मैं तुहानूं सखावत दा मफहूम समझा लवां कि सखावत किहनूं कहिंदे, फिर चलांगे वड्डे सखियां दे बूहे ते। पुछिआ कदे अपने नालों वड्डा सखी वेखे? कहन लगा वेख्या। पुछिआ कौन? कहन लगा एक 10 साल का बच्चा सी, वह मेरे नाल वड्डा सखी सी। अच्छा कौन सी? कह लगा मेरे के यार दा बेटा सी, ते मेरा यार फौत हो गया ते मैं उदी तजियत करन अफसोस करन वास्ते गया। मैं 8 दिन उस 10 दिन बच्चे दे घर रहा ते बच्चा मैनूं पहले दिन पुछदा, चाचू जी तुसी मेरे अबू दे यार हो ते दसो तुहानूं खाने च की पसंद है? मैं आख्या बेटा मैनूं बकरी दा मगज बड़ा पसंद है। कहिंदा कि मैं 10 दिन उस बच्चे दे घर रहा, उहने मैनूं 10 दिन बकरी दा मगज खिलाया। 10 दिन बाद जब मैं टुरिया तो मैं देखा उसके सीने चो खून बिखरिया। मैं पूछा बेटा ये तेरे सीने चो खून क्यों बिखरिया? कह लगा चाचू जी अबू 10 बकरियां विरासत च छोड़ के गए सन, तुसी मेरे अबू दे यार हो, मैं रोजाना 10 बकरियां विचों 1 बकरी जबा करके उहदा मगज तुहानू खिला दिता। मैं 10 दियां 10 बकरियां अपने अबू दे यार नू खिला दित्तियां। हातम ताई ने क्या आख्या? मेरे नाल वड्डा सखी सी। पूछा तू उस बच्चे नू आवन लगे की दे के आया? हातम ताई ने आख्या मैं 1000 बकरी दे के आया। तो कहने वाले आख्या उन्हें 10 खिलाइयां, तू 1000 दितियां, फिर वड्डा सखी ते तू होयो? उन्हें आख्या नहीं नहीं, मैं ते अपनी 1000 बकरियां चो 1000 दे के आया, उहदे कोल ते है ही 10 सन, उहने उह भी कुरबान कर छड़ी। ओ मेरे नाल वड्डा सखी सी, ओ वड्डा सखी सी, हैं ओ वड्डा सखी सी। पता चलिया पल्ले होवे ते सारे ही दे लैंदे ने, ओ ना होवे फिर भी देना सखावत इहनूं कहिंदे ने। इहदा तर्जमा मैं तुहानूं मियां मुहम्मद बख्श कोल ना करवा के देवां, बोले ही नहीं सुभान अल्लाह, नहीं ते करवा देना। सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह, बेमुर्शदे नाल मैं कदे बोलिया नहीं तो मुर्शद वाला बोले सुभान अल्लाह। अज गला खराब हो जाए सुबह लोग पूछन तेरे गले नु की होया, आखिर राती नबी पाक दी आल दी सखावत सुनता रहा ते सुभान अल्लाह कहता रहा। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने माला वाले माला वाले सखी नहीं होंदे, सखियां माल नहीं होंदे, एथे ओथे तू भी जहानी सखी कंगा बारी सोच लिया है ना।
तली अगे कर दे असी सोची पै जाने ये 10 रुपए मैं जेडे देने ने यह उन्हों का हकदार है कि नहीं असी सिर तो लैके पैर तक वेखने ये कोई खामी है कि नहीं लूला हो लंगड़ा हो नबीना हो फिर कुछ दईए है ना तो असी सोचने ये हकदार मेरे 10 रुपए का है कि नहीं कदे सिर तो लैके पैर तक अपने वल भी वेख जड़िया रब ने नेमत तेनों दतिया तू उन्हों का हकदार स अपने आप नूं उन्हां चीज़ां दा हकदार समझना इन्हां कोठियां ते करन दा तेरी इन्नी औकात भी नहीं ते रब ने तेनूं अता कीता ते तेनूं उहदे नां ते दिल लगे क्यों दिल विच घुटन महसूस होंदी है तू क्यों घुटन महसूस करना उहदे नाम ते दे मन मेरी मिल्लत दे नौजवानों अल्लाह ने फरमाया मसलुल लदीन युनफिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह अल्लाह फरमांदा उन्होंने लोगों की मिसाल जो रब की राह च वंडदे ने ना उन्होंने मिसाल पता की है अल्लाह फरमांदा कमाता लिहब्बतिन अंबतत सबा सनाबिला फी कुल सुंबुलतिन मिअतु हब्बा अल्लाह फरमांदा कि वो जिवें किसान पैली दे विच ते खेत विच एक दाना बीजदा एक वो दाना थोड़ा जा जमीन के अंदर जो दबाता ना थोड़ा जा जमीन के अंदर उन्हें दबाता तो वो फिर पौधा निकलता है उस पौधे का जो बूटा बनता बूटे के उत्ते जाके फिर सिट्टे लगते हैं तो उन्होंने जाके उत्ते 10 सिट्टे लगते हैं तो हर सिट्टे 100 दाने बीजे किन्ने एक ते पौधे नु सिट्टे किन्ने लगे 10 ते हर सिट्टे च दाने किन्ने 100 बीजिया एक ते मिले किन्ने ते अगे अल्लाह की फरमा रहा फरमांदा ना ना बस इत्थे ही नहीं अल्लाह फरमांदा वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम अल्लाह जिन्नू चाहे होर बहुते अता कर दे भाई दित्ता एक ते वेख मिले किन्ने पता चलिया कि सखी दी मिसाल है वे एक गल होर ना सुना दे होर औला बोलो तुहानू नजर ना लग जाए मैं सिर्फ तकरीर नहीं ना सुनानी मैं कुछ तुहानू अमल याद रखियो माला वाले सखी नहीं होंदे ते सखियां माल नहीं होंदे अल्लाह दे नबी हजरत मूसा कलीम एक दिन अल्लाह नाल गल्लां करन जा रहे थे एक बंदा मिले उन्हें कहता किथे चले हो फरमा अल्लाह नाल गल्लां कर चले वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा कहन लगा एक गल मेरी भी करियो फरमा जी कह लगा लजपाल मैं जदू दा पैदा होया इतना गरीब हाँ कि मैं एक मरतबा भी कदे पेट भर के खाना नहीं खादा मैनू पता ही नहीं कि रज के किनू कहंदे ने मैं कदे पेट भर के खाना खादा ही नहीं जिंदगी आपने फरमाया चाहना की है उन्हें अर्ज की रब सारे दा राजी करे ते जाके अल्लाह नूं आखियो कि जे मैनू रिज़क तू ही देना है ते इंज कर मेरे रब्बा देंदा ते तू ही है ते मैनू सारा इको बार ही दे दे मेरा सारा रिज़क मैनू कट्ठा ही दे दे मैं एक बार ते पेट भर के खाना खा लवां अल्लाह दे नबी गए मूसा कलीम ने जाके अल्लाह दी बारगाह चर्ज की ओ कहंदा मेरा सारा रिज़क कट्ठा ही दे दियो देना ते है ही है मुकद्दरा च लिखा ते कट्ठा ही दे दियो ते मैं सारा एक बार खा लवां अल्लाह ने उन्हें सारा कट्ठा ही दे दिता एक दिन अल्लाह दे नबी मूसा कलीम ओदे बूहे च गुजरे ते वेख्या ओदे घर लंगर खाना खुलिया लोग कतारा च बैठे लंगर तकसीम हो रहा लोग आ रहे खा रहे जा रहे आ रहे खा रहे जा रहे आपनों ख्याल आया इनू ते अपने जोगा नहीं सी लभदा ए लोकां नूं खवा रहे आप बड़े हैरान हो कोहे दूर ते गए अल्लाह दे नबी दा अर्द की थी अल्लाह नूं अपने जोगा नहीं सी मेरे दा अर्द की थी अल्लाह आयो लोकां नूं खिला रहा अल्लाह ने फरमाया मूसा जदों तुसां आखिया अल्लाह नूं कट्ठा ही दे दे मैं तां सारा रिज़्क़ उन्हां नूं कट्ठा करके दे दित्ता उन्हें सारा ही मेरी राह च तकसीम कर दित्ता मैं 10 गुना ज्यादा करके अता कीता उन्हें वह भी मेरी राह च वंड दित्ता मैं उन्हां भी 10 गुना करके ज्यादा दित्ता उन्हें वह भी मेरी राह च तकसीम कर दित्ता नहीं होंदे इत्थे उत्थे दुई जहानी सखी कंगाल नहीं होंदे ए हुण मैं तुहानू समझाई सखावत किन्नू कहंदे ने आ हुण सखियां दे बूहे चलीए उच्चा बोलो नाल दे वाल भी वेखो ने बोलिया कि नहीं फिर उन्हें नहीं बोलिया तो लंगर नहीं लैन देना ठीक है क्योंकि जिदा खाइए ओ
ओदा गाई है जिदी अम्मी दस के भेजा तो नबी पाक दे लंगर खा के पलिया उच्चा सुभान अल्लाह फरमाए। कौन है बाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु 10,000 बकरियां मिलिया, एक हिस्सा आया हजूर नु किधरों? किनिया बकरियां? सारे बोलो किनिया। बड़ी इदारी है, एक बकरी गरीब बंदे खरीदनी होवे ना कुर्बानी वास्ते तो कितना मुश्किल है इस महंगाई दे दौरे च। 10,000 बकरियां अज दे दौर दी कीमत दा हिसाब लगा लो। नबी पाक नो हिस्सा मिलिया। हदीसे पाके चंदा दो पहाड़ां दे दरमियान जितनी जगह होंदी है ना उस सारी जगह यानी वो घाटी बकरियां नाल भर गई। इतनी बकरियां मेरे नबी नो मिलिया। हजूर मदीने दी गली च जा रहे थे, सफवान बिन उमैया ना मेरे नबी नो मैना मार के कहन लगा, कहंदा मुहम्मद बड़ा अमीर हो गया। मेरे नबी फरमा किवें? कहन लगा 10,000 बकरियां राह जांदे आ मिल गईयां, हिस्सा मिल गया। औलाद वाली ने फरमाया तू अजे मुहम्मद की अमीरी वेखी नहीं, क्या लगा तेरी अमीरी की है? औलाद वाली ने फरमाया मेरी अमीरी है नहीं, मैनू 10,000 बकरियां मिलिया ने। फरमाया मेरी अमीरी है वे, क्या मुहम्मद ने सारिया तेनू दे दितिया ने? 10,000 बकरियां लई जांदा है, नाले गलियां च रौला पांदा जांदा है। कहंदा लोगो गरीबी का खौफ ही मुका दे दाजे। वेख उन्हां दी सखावत। आला हजरत फरमाते ने हाथ जिस हिम्मत उठा गनी कर दिया। तो यार मैनू सची दसो, उस्मान ने गनी नू ते गनी मुहम्मद ने कीता ना? ओ किन्नो जिन्नू गनी मेरे नबी ना कीता वे। आला हजरत फरमाते ने हाथ जिस्म उठा गनी कर दिया। मौजे बहरे समात पे लाखो सलाम। क्या बात उस हाथ दी, क्या उस हाथ दी सखावत है। मेरे नबी नू हजूर ने, बल्कि हजूर ने फरमाया नीचे वाले हाथ नालों ऊपर वाला हाथ ही चंगा। जब तेरे बुए तभी को मंगता आ जाए शुक्र करया कर, तू मैनू मंगन वाला नहीं बनाया, वंडन वाला बनाया है। हाँ कुछ दे के भेजा कर, जो ओदे नां ते वंडे ते मंगे ते दिल नहीं करदा, ओदे नां ते जान ही कुर्बान कर दे। मां जिन्ने मैनू ते इन्ना कुछ अदा किया, जदों भी दया करो ना नीयत करके दया करो। असीं मंगते नूं दे भी दईए ना कुछ, इस नीयत नाल दिने जान छड्डे है ना, जान ना छुड़ाया कर, सदके दी नीयत नाल कुछ चंगी नीयत करके। मैं ते मौजू शुरू कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे करीम दे जोड़े दा सदका रात इसे ते गुजर जानी है। हजूर ने फरमाया रब को जन्नत खरीद लो, भावे एक खजूर दे के खरीद लो, कुछ नहीं ना दे सकता, कुछ नहीं दे सकता। दुआ ही दे दिया कर, ये भी सखा लो। वो किसी ने दुआ ही दे दे, दुआ ही दे दे, किसे देना, किसे ने सखावत कर, कुछ ते देना, अपने बुए तो खाली ना बुए। एक जुमला सुना, मन लगा मेरी सारी तकरीर दा शाजी ने छोड़े। मेरे बाबा जी हजूर ने मैंने एक गल सिखाई ताजदारे चूरा शरीफ ने, ते मैंने फरमान लगे चोगा मिलता रहे ना ते चिड़िया आउंदियां रहदियां ने, चोगा मिलता रहे ते चिड़िया आउंदियां रहदियां ने। ग्रामीय कदर हजरात, हुण मेरा ईमान कहंदा जिहड़े नबी दे दर दे मंगदे ने ਉਹ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਨਾਲੇ ਜਾਂਦੇ ਪੜਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਆਏ ਸਦਾ ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦਵਾਰਾ ਯਾ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਪਲਦਾ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰ ਲੈ, ਅੱਖੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈ, ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖਿਦਰਾ ਦਾ ਤਸਵਰ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੰਗਦੇ ਬਣ ਕੇ ਕਹੋ ਸਦਾ ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ सदा बसदा रवे तेरा दबारा या रसूल अल्लाह, सदा बसदा रवे तेरा दबारा या रसूल अल्लाह।
पुछया कौन अर्द की गई आवाज आई सोने एक मंगता है भुख लगी खाना दो मेरे नबी ने साहबा वाल वेख्या सारे गर्दना चुका लिया क्योंकि मदी ने उन्होंने दिनों चुरबत बड़ी है साहबा दे कर खावन वास्ते कुछ नहीं मेरे नबी ने वेख्या फरमाया अली किथे वे अर्द की या रसूल अल्लाह हाजिर आओ फरमाया मंगते नु घर ले जाओ मेरी बेटी जारा ने आखी मंगता नबी दे बुबे आया नबी ने जारा दे बुए भेजिया करो नबी दा सदका खाने लिखा रब्बे काबा दी कसम उठा के कहना कदे वा अम्मसा इला फला तनहर दी तफसीर पढ़ के वेख नहीं ते वा इजा सा अलक इबादी अन्नी फा इन्नी करीब दी सब पढ़ के तफसीर वेख तेन पता लग जे ओकेड़ा ओ जड़ा मुहम्मद दे दर दा सवाली बन के नहीं बैठा अल्लाह फरमांदा वा इजा सा अलक इबादी अल्लाह फरमांदा बंदा होवे मेरा ते सवाली होवे तेरा बंदा मेरा ते सवाली तेरा ते दुनिया नहीं मंगे अल्लाह फरमांदा है पूछे रब किथे वे मैं रब नूं मिलन आया अच्छा बंदा रब दा सवाली मुस्तफा दा ते लैन रब आया ते अल्लाह अगू की फरमा रहा अन्नी फा इन्नी करीब ओनू कहा जे रब नेड़े ही है नहीं समझे मैं आसान करां रब नेड़े ही है क्यों अल्लाह फरमांदा है मैं सारे दे नेड़े पर जेड़ा कमली वाले तेरे को बह के पूछे रब किथे वे ते उन्हों दस ओ मुहम्मद दे रब को दूर है जिथे कमली वाला उथे ही रब नहीं भाई नहीं करी मेरे को लाके भी पूछना रब किथे वे रब उथे ही है जिथे मुहम्मद दी जात है रब ते मुहम्मद को जुदा ते नहीं ना पता लग्या नबी दे बुवे सवाली बन जाईदा हुन सवाली आया ना कह लगा या रसूल अल्लाह कुछ दियो हुजूर ने फरमा दी घर लै जो मौला अली लैके घर गए सैयदा ज़ारा पाक नु पुछया सवाली आया ते हुजूर फरमांदे ने कुछ खावन नु दियो सैयदा ज़ारा पाक कहन लगी हुजूर तीन दिन गुजरे घर खाता कुछ नहीं चुल्हा चबिया नहीं बच्चे भी भुखे ने फाका है आख्या हुन मंगता आ गया खाली ते नहीं ना जान देना रसूल अल्लाह दी बेटी ने अर्ज की हुजूर खाली ते मैं जान नहीं देना ते एक घड़ी ठहरे जे पुराना जो संदूक खोलिया विचों नवी जी चादर निकाली शाजियो एक की चादर जड़ी मेरे नबी ने अपनी बेटी नु जहेज़ च दिती सी जड़ी अजे सैयद ज़ारा पाक ने एक मर्तबा भी सिर ते ओढ़ के नहीं वेखी नवी चादर तुसी नहीं समझना जाके घर किसे मां बहन बेटी नु पुछा जे जड़ी जहेज़ विच तेनू कोई चीज मिले बीबी हाथ लगा देंदी किसे नु नहीं ना वो कहती मेरे बाप ते मेरे भाई ने सारी जिंदगी कमा के दी है खामत सारी जिंदगी कमा के देवे ते बीबियां आखिर ते पता की कहती है मैनू की देता फिर कह दिया जदू दी आईया ना तेरे घर अगे तो पता ही है ना ते पेकियां तो आ जाए ना दो रारीद कोई हाथ लगा के वो खाए दो साल बाद भी कह दिया अब्बा जी बहिश्ती ने दो साल पहले 2000 भेजी थी शोहर दी कमाई दा नाम नहीं पेकिया की चीज संभाल के रख दिया पर वाह मुहम्मद की ब्यूटी मैं तेरे किरदार तो ही सदके जावा नौजवानों से यह दादा रबाग ने चादर मौला अली नूं अता की थी अर्ज कर दिया ने मेरी नवी चादर ले जो शमून यहूदी की दुकान ते जाया जे उन्होंने आख्या जे चादर रख ले थोड़े ज्यों दे दे मैं वो ज्यों पीस के आटा बना के नूं रोटी पका के देवा मौला अली चादर लैके शमून यहूदी की दुकान ते गए ले ताने तो ले ना ले ताने में तेंदाई ना ले चा
सुभान अल्लाह, खुद तो रहे भूखे औरों को खिला देते हैं। मैं जब पढ़ना हूं नवा, खुद तो रहे भूखे औरों को खिला देते हैं, खुद तो रहे भूखे औरों को खिला देते हैं, बड़े फयाज हैं मुहम्मद के कराने वाले। जे आखो ते पंजाबी च तर्जमा सुनावा एदा, हाथ खड़ा करो जिन्हों लगता मैं नबी दी आल दे सदके पालना। दोवें हाथ इंज नहीं, इंज इंज करके ना मगते वांगू, जिवें मगते दे कटोरे होंदे ने भर के। अज जाणे ने ना सा सखियां दे बूवे आया ते मेरे बाबा जी साजदारे चूरा शरीफ फरमांदे ने, सखी दे बूवे तो मगता खाली टुट जावे ना, मगते दा कुछ नहीं विगड़दा, सखियां दे बूवे नूं लाज लग जांदी है। इस वास्ते सखी बूवे तो मगते खाली नहीं भेजदे, असीं ते वड्डे सखियां दे बूवे दे मगते बन के बैठे। मेरा ईमान कहिंदा मगता वी जांदा पड़दा होवेगा, बड़ा लजपा पड़े पड़ा लज पार है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, पड़ा लज पार है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों में पलता है जमाना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों में पलता है जमाना या। मैं जो वेस्टकोट घर जाके उतारना ना, तो यकीन करो पर्चियां ना भरी होंदियां ने जेबां, कोई आख्या हुंदा जी आ भी सुना दिओ, किसे लिखिया हुंदा आ भी सुना दिओ, आ भी सुना दिओ, आ भी सुना दिओ, वो मैं वो कागजात रखे ना, मैं वड्डा जिहा थैला रखा जिहदे च मैं जमा करके रखे, अगर फरमाइशां ही सारी रात मैं पूरियां करदा रहां तो बड़ी लंबी फहरिस्त हो जाती, मगर इंशाल्लाह मैं सुना के जावांगा जी। बड़ा लजपाल है तेरा घराना या रसूल अल्लाह। मौला अली जद कूफे गए ना, आपने दारुल खिलाफा जद कूफा नु बनाया, गर्मियां दी दोपहर दा वेला ते मौला अली किसी सफर तो थक के वापस आए ते आराम फरमावन लगे। आपका गुलाम कंबर, जिन्हें सारी जिंदगी मौला अली दी खिदमत गुजारी, कंबर ने दरवाजे च खलो के बड़े अदब अर्ज की, हजूर अजे लेटे अजे ना, हजूर वो बार ना एक मंगता है। आपने फरमाया की मंगता है? अर्ज की हजूर एक रोटी मांग रहे। आपने फरमाया कंबर तेनू जिंदगी मेरे नाल गुजर गई, तेनू मेरी सखावत का पता है, वो जो मंगता दे दे, रोटी मंगता दे दे। कंबर खड़ा, हजूर फरमाते ने जानता नहीं, कहने लगा टुरते जावा, वो जिहड़ी रोटी है ना हजूर, वो रोटियां वाले तबाक च। फरमाया सारा तबाक दे देना। कंबर खड़ा, फरमाया जानता नहीं, अर्ज की जावा वो जेड़ा रोटिया वाला तबाक है ना, वो मैं जे ऊंट ते कचावे तो उतारिया नहीं। फरमाया ते कचावा भी दे दे। कंबर फिर खड़ा, फरमाया जानता नहीं, अर्ज की हजूर वो जेड़ा कचावा है ना वो अजे ऊंट तो ही है, मैं भी सफर तो थकिया ही आया, तो मैं अजे उतार या नहीं, तो मैं भी इवें लेट गया, तो ऊंट तो ही है। फरमाया तो ऊंट ही दे दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा और रोटी लेन आया है, फरमाया ऊंट दे दे। कंबर फिर खड़ा, फरमाया जानता नहीं, कह लगा लज पाला जेड़ा रोटियां वाला ऊंट है, ओ 70 ऊंटां दी कतार दे दरमियान है। मौला अली ने फरमाया सारी कतार ही दे, उस वेले पहले उड़ी मोहा
حال ہے تیرا گھرانہ یا رسول اللہ ایڈے لجپال نبی دے گھر والے ہیں بڑے لوگان دے قد بڑے نہیں ہوں دے بڑے لوگان دے دل بڑے ہوں دے بات کردار کی ہوتی ہے وگرنا قد میں انسان سے سائے بھی بڑے ہوتے ہیں اور میرے نبی دے دل ورگا کدا دل ہو سکتا ہے رب نے دوجہ بنائے کوئی ایڈا وڈا دل انور کے جدے چھ سارے جہاں سما جاون تائیوں تے میرے نبی دے بوئے تے جن نے کدے جو مگیا حضور نے نکار کدے کی ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے اے جڑا لفظ ہے نا نہیں اعلیٰ حضرت فرما دے اے جڑا لفظ ہے نا نہیں فرما دے ایک ہی لفظ ہے جڑا حضور نے ساری زندگی کسے منگتے لئی نہیں بولیا فرما دے ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے ایک لفظ نہیں ہے نواں سوٹ جوڑا نبی پاک نو کسے جبا سلوا کے دیتا اجے حضور پاک کے بیٹھے تے صحابہ فرماندے نے اتنے خوبصورت پہ نبی پاک بولے لگن اتنے سونے کٹی کٹی کی لگا کے بیٹھے جائیے اتنے خوبصورت سرخ رنگ دا دھاری دار جبا میرے نبی اجے پاک کے بیٹھے ایک صحابی اٹھ کے کھلو گے عرض کیتی ہے مینوں دے دیو نبی پاک اٹھ کے خیمے چ اپنے حجرے پاک چ گئے کپڑے چینج کر کے لائے وہ لیا کے نبی پاک نے گفٹ پیک بنا کے وہ صحابی نو دیتا سارے صحابہ گوری پا کے وہ ویکھی جان یہ پتا بھی ہے نبی پاک انکار نہیں کرتے حضور نو نواں جبا کسے تحفہ دیتا سرکار نے پہلی بار پہنے تو منگ بھی لیا وہ بھی عاشق سن اٹھ کے کھلو کے فرمان لگے میں کہڑا اپنے لیے منگیا مینو ویکیا حضور دے جسم نال لگ گیا میں آخیا چلو قیامت نو جدو کفن پا کے ادا ہی جاواں گے تو رب مینوں دوزخ دی اگ تو تے محفوظ رکھے گا میں بھی اپنے کفن واسطے مانگ کے رکھے آئے ہیں ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے گرامی قدر حضرات جنہ محمد کلو تربیت لئی یہ اونا دا آ حال ہے آو ایک گل امام حسن دی سن لو ایک امام حسین دی سن لو پھر آخر تے حضرت دائیہ قلبی والے واقعے دی بڑی فرمائش ہے وہ سن لو تے پھر تقریر مکمل منگتا آگیا امام حسین دے دروازے تھے پہلے امام حسن کا ذکر نہ کر لیا شاہ جی ترتیب ذرا برقرار ہے دروازہ کھڑکا امام حسن کا پوچھا کون آواز منگتا آیا فرما دو گڑیاں ٹھہری یار میں دیکھا کچھ دیمن لکھا ہے اندر گئے تے ویکھیا 10,000 درم دانا ڈھیر لگے ایک رواج میں پڑھیا 1,00,000 درم سے ایک رواج 10,000 درم امام حسن سے منگتے نو فرماما لگے اندر آتے وہ اندر آیا فرما چادر بچھا سارے رکھ لے جاؤ اس ویلے تو یاد ہے کہ درم دنیا دی سب تو بڑی کرنسی کتنے دے دبئی دا درم اندازہ کر لو کویت دا درم کتنے دے اچھا 10,000 درم تے منگتا کی لینا آیا ایک دو درم فرما سارے لے جاؤ انہیں بھی چادر بچھا کے جدو کٹھے کیتے تے چکن لگا تے چکے ہی نہ جاؤ امام حسن فرماندے رکھ جا دہاڑی تے دو بازار چوں مزدور لے کے وہ مزدور لے کے آیا انہاں مزدوراں نے تھوڑے تھوڑے پیسے اٹھا کے تے منگتے دے گھر پہنچائے وہ جدو دروازے چ پہنچا تے امام حسن فرماندے نے یار انہاں نوں دہاڑی نہ دیویں دہاڑی میں ہی دیواں گا وہ منگتا دروازے چ گیا تے امام حسن فرماندے نے یار جاندا جاندا معاف نہیں کر جاندا منگتا مڑ کے بڑی حیرت نہ کہہ لگا سونے آ معافی تے وہ منگدا جنہیں کچھ نہ دینا ہوئے وہ کہندا معاف کرو تے انہاں دے کے پھر معافی پہ منگ دیو فرما دینا تے ہے سی محمد دا دو تراواں دینا تے ہے ہی سی پر وہ جڑا دروازے چ تینوں دو گھڑیاں کھلار کے آکھیا سی نا ذرا انتظار کر میں ویکھاں کچھ دیواں دی ہے کہ نہیں اس انتظار دی معافی پہ امام حسن منگتے نو کدے بولن نہیں سن دے دے کہ وہ کچھ کہے تے میں دیواں عرض کرنی حضور کسے نو کہہ تے لین دیا کرو کہ کچھ لین آیا ہے کہ انہوں کچھ کچھ کہہ تے لین دیو کوئی الفاظ دے بولے آپ فرما دے نے او مینو بنا منگیاں دے ہی جاندہ ہے میں کیوں مانگ کے دے میں انہوں شرمندہ کیوں کرا کیوں فرمایا شرمندہ ہی کیوں کرا کیوں میرے کو منگے تھے میں دیما فرمایا میں نے بغیر منگیاں دیتی جانا ہے میں بھی بغیر منگتے منگیاں دیتی جانا گرامی قدر حضرات او نے نبی دے گھر والے ایڈے سخی امام حسین دے دروازے تے آگیا منگتا پر وہ جڑا منگتا آیا نا وہ منگتا نہیں سی وہ چودری سی اپنے علاقے دا وقت ہو دیتے مارا انہوں خیال آیا جب دنیا دار کو ادھار مانگیا تھے انہیں کہنا انجھے تھے چودری یہ تھے ادھار مانگے دے عزت نہیں رہنی
ते होवे ना ते उदे कोलो ना मंगा जिन्हें देख के मेना ही नहीं मारना। तुसी सुभान अल्लाह भावे घर जाके बोले तकरीर मैं करके ही जानी है। आज तकरीर सच्ची गल है जी अफजी, मैं इन्हें नहीं सुना रहा, असल च मैं अपने आप नहीं सुना रहा, मैं अपनी मौज च अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपनी मौज च जो भाई ख्याल आया दुनियादार को मंगया ते कुछ कमीने होंदे ने दे के एहसान जतला देंदे ने, ओ अंदरों कमीने होंदे ने ते ओदे कोलो ना मंगा जिन्हें दे के ते एहसान जतलाना नहीं। आ गया इमामे हसन दे बुए, हुन ओ मंगता नहीं सी ना, चौधरी सी, आप वंडन वाला सी, उन्हों मंगन दा तरीका नहीं आया। दरवाजा खड़किया नौकरानी लौड़ी बहार आई ना, उन्हें पता किया अरबियां की आदत है हर गल शेर च करते हैं, शेर शायरी फिल्मदी करते सन, उन्हें एक अरबी का शेर लिख के भेज दिया। शेर च की कहते कहता सखी दे बूहे ते मंगता आया, दुनियादार को मंगता उन्हें मेहने मारने सन, मैं ओदे बूहे आया जिन्हें देख के कदे मेहना नहीं मारिया। इमामे हुसैन ने जदों शेर पढ़िया तो समझ गए कि बंदा कोई चौधरी है, अना वाला है, अकड़ वाला भी है, मंगता भी नहीं तरीके नाल मंगे है। ते आपने भी उहदा भरम रखने वास्ते ना आप खुद बार नहीं आए, अपने सारे गुलामन फरमाया आ भी चीज़ लियाओ, आ भी इकट्ठी करो, आ भी इकट्ठी करो, आ भी सारा कुछ इकट्ठा करो, इन्हें दईए। वो इकट्ठा कर दिया, कुछ देर गुजर गई ना, वो समझा खौरे मेरा पैगाम नहीं मिलया, जे मिलया तो देना नहीं, उन्हें फिर दरवाज़ा खड़का दिता। लौंडी बाहर गई, उन्हें एक होर शेर लिख के भेजिया, तो शेर में कहता है जे मैं खाली टुर गया ना तो लोग पूछना सखी दे बूहे गया सें की दिता, तो जे मैं आख्या उन्हें कुछ नहीं दिता तो लोग आखना यह नहीं हो सकता एडे सखी दे बूहे जावे तो खाली आ जाए, तो जे मैं आखा दिता है तो वह झूठ हो जाना है। उन्हें आ शेर लिख के जो भेजा अंदर ती मामे हुसैन पढ़ के समझ गए कि बंदा काला पै गया। आपने फरमाया गुलामों ने जो कट्ठा ना जल्दी जल्दी भेज दे, वो सारा लैके टोरे ना, ते आपने भी एक अरबी का शेर लिख के बेच रख दिता। उन्हें जो घर जाके सामान खोलिया तो बिचों पर्ची निकली, तो शेर उत्ते लिखिया सी सखी दे बूहे मंगता बन के आया सा पर थोड़ा काला ही पै गया सै, पर मैं तेरे जो इकट्ठा पिया करता सा, पर जो इकट्ठा होया लै जा, तू समझी तू मंगया नहीं तो असी समझा गया सा दिता ही, तू समझी तू मंगया नहीं तो असी समझा गया सा दिता ही नहीं। अच्छा जी इज्जत नफ्स भी ओदी रख ले, पर माया तू समझी तू मंगया ही नहीं तो असी समझा गया सा दिता ही नहीं। वाह नबी दे घर वाले मैं तुहाडी अज़मत तो निसार जावां, दोवें वीर हज करन कट्ठे जा रहे मदीने तो मक्के वल, राज भुख लगे इमामे 25-25 हज दोवां ने पैदल कीते। लोगों नूं हज कराउंदे ने ते सवारियां ते बेदे ने आप पैदल जांदे ने, लोगों दे हाजियां दे काफले गुजरदे ते वेखदे ने इमामे हसन हुसैन नबी दे उतरे पैदल जा रहे, लोग सवारियां तो उतर जांदे ने, हजूर असीं वी नाल टुरने आ। आपने फरमाना नहीं तुसीं सवारियां ते जाओ असां पैदल जाणा है, हजूर क्यों? फरमा वड्डी बारगा चले आ ना सवारी ते जांदे आ हया हुंदी है। इमामे हसन नूं किसे पुछया पैदल क्यों जांदे हो, आपने फरमाया जे कयामत नूं रब ने मैनूं पुछ लिया तू मेरे घर पैदल भी नहीं आ सकदा, मैं की जवाब देवांगा? फरमाया वड्डी बारगा चलिया पैदल जा रहे 25-25 हज दोनों ने पैदल मदीने तो मक्के कीते, 350 मील का फासला, भुख लग गई। इमामे हसन फरमा लगे हुसैन भाई जान भुख लगी कुछ खावन लई, आपने अर्की दिया खजूरां भी मुक गईयां सत्तू भी मुक गए पानी भी खत्म हो गया, वह कुल्ली दंदर आ रही थे कुछ लैके आवा। दरवाजा खड़काया दोवें वीर कट्ठे आए ना, माई बाहर आई कह लगी जी कित्थों आए हो ते की चाहिए, आख्या माई जी हाजी हाँ ते भुख लगी कुछ खावन नूं मिल जाए। माई ने जदों सोहणियां सूरतां वेखियां ना ते अखां चथरू आ गए, तो रो के आसमान वल वेख के कहंदी कदे एडा गरीब ना बना दूं एडे सोहणे परौणे कदे खाली ना जाण दे दे। माई हाथ जोड़ के कहन लगी मैं बड़े गरीब हाँ तो मेरे घर खामन लिए कुछ नहीं माफ ही करे जे। इमामे हसन ने फरमाया अम्मा जी असी कद किसी के बूहे गए नहीं, हूँ आ गए तो खाली असा जाना कोई नहीं, तो भावें पानी दे प्याला पिलाओ तो असा पी के जाना है। माई खुश होकर कहन लगी जो दो गड़ियाँ ठहरो तो मैं दुध का प्याला ना लैके आवा। फरमा जी अम्मा जी माई बकरी का दुध धो के लाई, अद्धा इमामे हसन ने पी लिया, अद्धा इमामे हुसैन ने पी लिया, दोवें वीर टुरन लगे ते माई दी अखां दे अथरू आ गए। कहन लगी
भाई साडा एड्रेस है सी मुहम्मद दे घर वाले हां हज करके दोवे वीर मदीने आए एक दिन इमाम हसन ने समाई नु फिरदा देख लिया पहचान गए ते ओही माई है माई नु घर ले आए कई दिन खिदमत की एक दिन माई कहन लगी मेनू घर भी जान दियो इमाम हसन ने माई नु 3000 दिरहम ते 1000 बकरी अता की थी नहीं बोले सुभान अल्लाह मैं क्या 3000 दिरहम ते 1000 बकरी माई दरवाजे च गई थी इमाम हसन फरमा दे ने अम्मा जी ए मैं अपना हिस्सा देता है अद्धा प्याला दुद्ध हुसैन भी पीता सी माई नु इमाम हुसैन दे घर छोड़ा है ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬੜੇ ਦਿਨ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਮਾਈ ਟੁਰਨ ਲੱਗੀ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਵੀ 1000 ਬੱਕਰੀ ਤੇ 3000 ਦਿਰਮ ਦੇ ਕੇ ਕਾਨੇ ਚ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਪਹਿਲੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤੇ ਦੇਣੇ ਸਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੁਣ ਬਹੁਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਕਿ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਲੱਗੇ ਛੋਟਾ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਸਖੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾਈ 2000 ਬੱਕਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਜੂਚ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੀ ਮੁੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਵੇ ਨਾ ਦਿਨ ਖਿਦਮਤਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਵੇ ਸੱਚੀ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੌਣ इमामे हसन फरमान लगी अम्मा दूध दा प्याला पिला के थई भूल गई असी दुबरे मुहम्मद दे कयामत आ लैन दे असा तेनू ही उथे भी नहीं भुलना हुण ते असा जन्नत च भी तेनू नाल ही लेके जाना है बड़ा लजपाल है तेरा घराना एडे लजपाल है नबी दे घर वाले अजे मैं तुहानू उहनां दी शान दा सिर्फ एक पहलू सखावत सुनाया है ये बाकी पहलू छेड़ा तो अल्हम्दुलिल्लाह करीम ते जोड़ें दा सदका फिर इत्थे जिंदगियां खत्म हुई और कलम टूट गए तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हुआ कौन उन्हां दी शाना बयान करे जिहड़े नबी दे घर च वसदे होण ग्रामी कदर हजरात लो हजरत दाइया कलबी वाला वाकिया आखिर ते दो चार कलिमात सुन लो ते फिर इजाजत जागदे हो उच्चा बोलो जा मैं अगे प्रोग्राम से जाना है ना फिर घंटा एक होर लग जाने फिर सुना दें वो कहते ने पेंडू वाला वाक्य सुना दो तो उधार कर लिया नहीं दो मिनट जो सुनाया नहीं ना जाना लंबे गल नहीं मेरी जान फिर वो शार्ट कर दा सुना देवे फिर कद सुना देवे अज ही सारा कुछ तो नहीं ना एक तकरीर च सारा कुछ नहीं हो सकता खिचड़ी तो नहीं ना तकरीर आँगी कि यह भी पालो यह भी पालो तकरीर एक तरतीब न चलती ठीक है भाई ये खतीब नु पता होंदा तुसी अपने अपने फन दे माहिर हो मोची अपने फन दा माहिर है दर्जी अपने फन दा माहिर है हर एक अपने फन दा माहिर मैं अपने फन दा माहिर मैनू पता है तकरीर किस तरह करनी भाई तरतीब न ये बिस्मिल्लाह तवज्जो फरमाई नबी करीम अलैहि सलाम मदीना दी गली च जा रहे तो सोहना जिहा नौजवान देखा जिहदा नाम है दहिया कलबी इतना हसीन के अल्लामा बदरुद्दीन आइनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वो चप चेहरे ते नकाब रखता है कि कोई औरत हुसन वेख के फितने च मुब्तिला ना हो जाए हजरत शेख मुहक्किक अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इतना हसीन के औरतां दरवाजे पीछे छुप के उधर रस्ता उड़ीक दिया सब कि कदों गुजरे तो वेख ले वो किन्ना कु सोहना होगा जो मेरे नबी नूं सोहना लगा होगा रात नो नबी करीम ने सजद जो दिवास्ते दुआ की थी अर्ज की थी अल्लाहु मर्जो के लिए सलामत तहियत कलबी अर्ज की थी अल्लाह एडा सोना बनाए तो दोजख च साड़न भी बनाए इनू मेरी गुलामी अता कर मैनू जन्नत दा वारिस बना दे कदे कदे नबी पाक किसी यहूदी नू वेख के रो पैना साहबान करनी क्यों रोए हुजूर ने फरमाना इन्हें दोजख च साड़ जाए ये मेरा कलमा क्यों नहीं पढ़ता सच्ची दस जिन गैर का इन्ना कम है हजूर रात को दुआ की सुबह दहिया कलबी रोंद आ गए आके अर्ज की मैं मदीने के करीब एक गाँव का चौधरी हाँ 700 अफराद के कबीले का सरदार हाँ फलों के बागों का मालिक हुसन बड़ा जवानी बड़ी अर्ज की सोने मैनों वो पैगाम सुनाओ जो अल्लाह ने देख के भेजे नबी पाक ने अपनी खत्मे नबूबत अल्लाह की बहतरीयत का ऐलान सुनाया अर्ज की सोने मैं कलिमा ते पढ़ लवा मगर मैं गुनाह इतने की तेरे रब ने मैनू माफ नहीं करना फरमा तू मेरा कलिमा पढ़ मेरा रब नाल एग्रीमेंट है जेड़ा मेरा हो जाए रब नू कुछ नहीं कहता नौजवानों उन्हें कलमा पढ़िया तो रो रहे हुजूर फरमा हुण क्यों रोना
अर्ज की तीला जफा लिखो गुनाह याद है रब ने माफ नहीं करना फरमा वो भी सुना। अर्ज की जिस कबीले का सरदार हाँ असी बेटे पाल लेने तो बेटियां जिंदा ही दफन कर देने। मैं अपने कबीले दियां 70 बच्चियां जिंदा दफन करके आया। सैयद आलमजारों के तार रोन लग पे। अज भी तुम अपने मुआशरे च देखा होगा किसी के घर एक दो तीन चार बेटियां पैदा हो जावन। रिश्तेदार के हमसाए भी आके कहते हैं कि बड़ा अफसोस होया तुहाडे घर फिर बेटी पैदा हुई है। वो मां जिसके घर दो या तीन बेटियां हो जावन वो मां रोन लग पे। औरत आके मेरे को कह दिया हाफिज जी को वजीफा दो सो तवील दी वाला मेनू पुत्र दे दे वरना मेरे शौहर ने मेनू तलाक दे देने जी बेटी दे दे। ग्रामी कदर हजरात कुरान मजीद च अल्लाह ने फरमाया यह बुली मैं यशा इनाथम व यह बुली मैं यशा दुकूर। अल्लाह फरमाता मैं जिन्हों चाहवा बेटियां देवा ते जिन्हों चाहा बेटे देवा। रब ने पुत्रां दा जिक्र बाद च कीता तियां दा जिक्र पहले कीता। जो लोग पंजाबी च बोलदे ने कहंदे ने तियां पुत्र पुत्र तियां कहंदे ने किसे आखिया लोग कहंदे ने तियां पुत्र तियां दा नाम पहले आंदा है पुत्रां दा नाम बाद च आंदा है। अल्लाह ने कुरान मजीद च फरमाया इरशाद फरमाया कि वइذا المؤودت سئلت بأي ذنب قتلت फरमाया कयामत नु बचियां अपने बाप दा गिरेबान पकड़ के पूछन गियां बाबा मेनू क्यों मारिया सी बाप को कोई जवाब भी नहीं होगा। उस दिन बाप शर्मिंदा हो जाएंगे बच्चियों को दफन कर। अज की मैं 70 बच्चियां जिंदा दफन की नबी पाक रो रहे थे जबरील आके अज की रोवो ना अल्लाह फरमा दे कह दे पिछले गुना मेरी माफी हो गई आइंदा ना करी माफी मिल गई था या फिर रो रहे फरमा हूं क्यों रोना। अज की एक गुना याद है रब ने वो नहीं माफ करना फरमा वो भी सुना। अर्ज कीती सैयद आलम मेरे घर बच्ची बच्चे की विलादत का वक्त सी ते मैं दूर किसी हिंदुस्तान के किसी दूर दराज मुल्क तजारत लिए कई साल वास्ते जा रहा जिमें लोग अमरीका जाते हैं या कई साल वास्ते सऊदी अरब चले जाते। अर्ज कीती यार रसूल अल्लाह मैं अपनी बीवी नूं कह के गया जे पुत्र होया तो पाल लवी तो बेटी हुई तो जिंदा ही दफन करा दे। सैयद आलम मैं चला गया कई साल के बाद आके जो मैं दरवाजा घर खड़काया ना तो एक छोटी जी बच्ची दरवाजा खोलिया मैंने पूछ दी तू कौन है मैं पूछा तू कौन है। औलादा ते बेटियां वाले बैठे हो तो सख दे गौर कीता इन तियां नु पियों ते बड़े मान होंदे बच्चे नु अपने अबू ते इतना मान होंदा ना क्योंकि छिड़क मारे रे ते बच्चा पहली गल पता की कहंदा कहंदा मैं अपने अबू नु दसांगा ते बाप दी कदर पुछनी किसे यतीम कोलो पुछ यतीम नु कोई छिड़क भी मार देवे ओ ते बच्ची ने अपने बाप से खबर किन्ना को मान से जिन्हें बाप अजे वेखिया छोटी ईद गुजरी ना तुम अपने घर वेखिया कि बच्ची भावे छोटी हो गई है जवान हो गई वह वीर को ईद के कपड़े नहीं मंगती अबू को मंग क्योंकि दियां नूं हुंदा किधरे वीर इनकार ही ना कर दे पर बेटियां नूं पता हुंदा बाप ते धियां नूं ना नहीं ना करदे वह अबू नूं कहंदियां अबू जी मैनूं कपड़े लैणे भाई छिड़क मार दे ते बाप ही कहंदा ना मेरी धी नूं छिड़क मारो तुहाडा की खांदी इहदा प्यो अजे जिउंदा है। उस वेले तियां दिल च दुआ करदियां रब्बा मेरा बाप जिउंदा ही होवे। उस बेटी नूं भी अपने बाप ते मान सन ना कि जदों दाहिया कल भी पुछा तू कौन है उहने नाम नहीं दस्सिया कहण लगी मैं अबू दी बेटी हां अपने बाबा दी बेटी हां मैं इस घर दे मालिक दी बेटी हां। अर्ज कीती सोहणिया मेरे लब्बां चों निकल गया जे तू घर दे मालिक दी बेटी हां ते घर दा मालिक ते मैं सकदा कमली वाले बच्ची नु धक्का मारे आओ अपनी बीवी नु पुछे कौन ओदी मां ने हाथ जोड़ ले कहन लगी दाइया मारी दफन करदा रहा अपनी नु सीने न लगा के रखे आई अपनी बीवी ने आके नु तैयार कर दफन कर आवा कोई मेनू बेटी का बाप ना आखे अर्ज की सोने ओदी मां ने कदम
बाबा कितने टुट गया सैं मैं ते तेरिया रावा वेखदी रही हां मैं तेनू वाजा मारदी रही हां जे बाबा आ गया खिलौने लेके नहीं आया आज मैनू बाजार खिलौने लै दे बाबा जोड़े लेके नहीं आया आज नवे जोड़े लै दे मैं कदे नानके नहीं गई आज नानके चलने सोनिया बची नू मेरे आमद चा चढ़े हुए ने ते बची नल बोल दई नहीं ओ दादा वाले अद्धी रात वेले अज भी बाप घर आवे पुत्र सो जांदे ने अज भी धीए प्यों दियां रावां उड़ीकदियां ने अज भी बाप घर आवे कोई नसीबा वाला पुत्र सीने लगे जाए अज भी धीए दौड़ के प्यों नू जफ्फे मार लैंदियां ने अर्ज कीती कमली वाले जंगल आया मैं बची नू धुप्पे कबर खोद रहे आओ ओ बची अपने दुपट्टे नाल मेरा पसीना साफ कर दी है मैनू पानी पिला दी है नाले कहती है बाबा छावे आ जाओ बड़े सालां दा थके आया है अर्द कीती सोनिया मैं बची नाल बोल दई नहीं कमली वाले कबर तैयार हुई मैं बची नू करी बुला के बची नू थका मारे आओ ओ बची अपने ते मिट्टी आप सुट दी है ओ समझदी है मैं पई खेडनी रावा वेखती रही मैं ते तेनू वाजा मारती रही ते बाबा मरीना ये मेरी सूरत चंगी नहीं लगी कदे सामने नहीं आवांगी ते बाबा मरीना जोड़े नहीं मंगदी ते बाबा मरीना मैं खिलौने नहीं मंगदी बाबा मरीना नानके भी नहीं जांदी अर्ज कीती सोने दर्शन आया मिट्टी पांदा रहा ओ बाबा बाबा करदी रही सोने रात नू लेटना अज भी ओदियां बाबा बाबा दियां आवाज़ां आउंदियां नींद मुक गई दिना दे आराम खत्म हो गए मेरे आका रोई जा रहे अर्ज की सोने ने निके निके हाथ जोड़े कह लगी बाबा ए भी नहीं कहती मरीनो तेरी बेटी मार जाओ पर जांदी वार दस जाओ मेरा कसूर की है अर्ज की सोने दर्शन आया मिट्टी पांदा रे आओ बची ने आखरी वेले आसमान वल वेखे आओ कह लगी नीली छत वाले आओ इन्हां बेटियां नूं पैदा ही क्यों करना है कदों थक मरदियां रोवांगियां कह लगी सुनिया तेरा इक नबी आउणा है उहने आके बेटियां नूं सीने नाल लाउणा है कह लगी वे आउण वाले आ जरा जल्दी आ जाओ धीआं मर चलियां ने अर्ज कीती सुनिया बची दफन हो गई सरकार मेरे आका दी दाड़ी मुबारक तरे हो गई सहाबा धड़ा मार के रो रहे किसे आका दा या चुप कर जाओ क्यों पिया नबी नू रुलाना है तेरे आका ने फरमाया दही आओ एक बारी फेर उस बेटी दी गल सुना जड़ी मुहम्मद दी औड़ी कहीं कर दी टुर गई जिस वेले तशरीफ लिया कुल आलम दा वाली दियां नूं भी इज्जत मिलियां पर गए कासे खाने हजूर आए ते मां दे कदम थले जन्नत आ गई हजूर आए ते बाप जन्नत दा दरवाजा बन गया हजूर आए ते नेक बीवी जन्नत दी साथी बनी बेटियां ते बहनां जन्नत दी राहदारी ते टिकट बन गई ये सारा फैजान मेरे महबूब दा है अल्लाह ताला साडी हाजरी नूं कबूल फरमाए बानियां ने महफिल नाल बरकत दी अज़ीमत फरमाए आमीन वाखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह।